रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स मैं हूं वली वेलकम करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल अलीफ किचन में जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स आज हम लोग अलीफ किचन में बनाने जा रहे हैं स्ट्रीट स्टाइल शकरकंदी की चाट या शकरकंदी को किस तरह से सर्व किया जाता है तो आइए चलते हैं और बिना कोई देर किए शकरकंदी की चाट बनाना शुरू करते हैं तो यहाँ पे शकरकंदी की चाट बनाने के लिए मैंने उबली हुई शकरकंदी ले ली है और शकरकंदी को कैसे बॉयल करते हैं अगर आपने इसको पानी में दो मिनट में कैसे बॉयल करना है या आपने विद आउट वाटर या पानी आपने इसको कैसे कुक करना है पकाना है तो उसका लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा वो वीडियोस आप चेक कर लीजिएगा जोन सी वीडियो का तरीका आपको अच्छा लगा आप उसी तरीके से शकरकंदी को बॉयल कर लीजिएगा या कुक कर लीजिएगा तो यहाँ पे शकरकंदी देखे माशाला कितनी अच्छी कितनी जबरदस्त बॉयल हुई है बिल्कुल खुश्क है और अभी हम इसका छिलका उतारेंगे तो ये यह देखे यहाँ पे शकरकंदी का छिलका उतार के मैंने इसको कट किया है कितनी खुश्क है कितनी अच्छे से ये बॉयल हुई हुई है और इसी तरह जो हमारे पास बाकी की शकरकंदी है उबली हुई उसको भी हमने छील के उसका छिलका उतार देना है तो शकरकंदी को हमने छील लिया है अभी हम इसकी कटिंग करेंगे तो कोई सा भी बाउल ले लीजिएगा और उसमें आपने शकरकंदी के पीसीस को मोटा मोटा कट कर लेना है बिल्कुल भी बारीक आपने इसको कट नहीं करना है तो ये देखिए यहां पे हमने शकरकंदी को कट कर लिया है अभी हम इसके ऊपर डालेंगे इमली और खुबानी की चटनी तो अगर आपने इमली और ख़ुबानी की जो चटनी है उसकी वीडियो नहीं देखी उसकी रेसिपी नहीं देखी तो उसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा आप वहां से वीडियो चेक कर लीजिएगा बहुत मजे की सटीज स्टाइल इमली और खुबानी की चटनी बनती है तो हसब ज़रूरत जितनी आपको पसंद हो उतनी आप डाल लीजिए और इसके साथ ही यहाँ पे अभी हम इसमें शामिल करेंगे हसब ज़रूरत चाट मसाला जितना आपको तीखा खाना है जितना आपको स्पाइसी खाना है उतना आप चाट मसाला शामिल कर सकते हैं और यहाँ पे अभी हम इसको करेंगे मिक्स हल्के हाथ से आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है तो ये देखिए यहाँ पे हमारी शकरकंदी की चाट रेडी है इसको हम बाउल में डिश आउट करते हैं जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह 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 हमारी शकरकंदी की चाट रेडी है इसके ऊपर हमने थोड़ी थोड़ी सी मजीद इमली और जो खुबानी की चटनी है वो पोर कर देनी है डाल देनी है और इसको हम पुदीने के पत्ते के साथ गार्निश करेंगे तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरी आज की ये छोटी सी सिंपल सी रेसिपी यकी पसंद आई होगी अगर आप इसको ट्राई करते हैं आपकी बहुत अच्छी बनती है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना मत भूलिएगा इसके साथ ही अलिफ किचन से वलीद रज़ा को इजाजत दीजिए अल्लाह हाफिज़